सभी को देखिए हमारे सीजन का 30वां पेड़ है जो हम सागर भाई के यहाँ लगा रहे हैं और दिव्या के घर पे लगा रहे हैं। यूना खेड़ा गाँव और गांव है ये हमारा यूना खेड़ा गांव में ही लगा रहे हैं। तो चलिए लगाते हैं अब इसको। बड़े बड़े